यार चंपा, ये तो चीटिंग है सरासर। पर तुझे मैं दिखा के रहूंगा बाबू भैया भी किस चिड़िया का नाम है। सारे गुटियों को एक बार में अंदर करके देखना कैसे मैं इस चुड़ैल की बच्ची को मजा चखाता हूँ। और ये सारी गोटियों को मिला दिया। अब देखो, अब चंपा तुम उठा सकती हो। अबे यार, ये इसने कैसे कर लिया? अब बता तेरा नेक्स्ट टास्क। ये बहुत खुश हो रहा है। अब बताती हूँ, सुन। अब जो तेरा टास्क होने वाला है उसमें तुझे कुछ नहीं करना है। पत्तियों से कुछ चीजें बनानी पड़ेगी तुझे। पार्ट 2 देखने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दो।